देखो भाई ने कितना गंदा प्रैंक किया। अरे मैंने तो वन पीस पहना हुआ है ना। कहाँ खुली है? ये देखो ये चैन नहीं खुली। क्या यार, क्या बात है। वैसे गलती हमारी नहीं इसकी है। वो भाई तो खाली पकड़ मार खा गए, देखो ना। ये बोलना चाहिए ना कि आपकी बैग की चेन खुल रही है। ऐसा बैक बोल देता तो लास्ट और तक मार देखते दिया रहना। अच्छा बैग। वो फिर से मारा। तो। हाँ बहुत शर्मा रही हैं, क्या बात है। वो नंबर दूसरी लिखी है लड़की क्या इम्प्रेस मेरा? हो गई।